मेरी मम्मी रोज मुझसे इस बात के लिए लड़ती रहती है कि वीडियो लेते तो इतना कुछ बना लेता है, लेकिन जब घर पे कोई मेहमान आता है तो चुपचाप एक कोने में बैठ जाता है। क्योंकि अब कुछ दिन पहले पापा अपने दोस्तों को दोपहर का खाना खिलाने के लिए घर ले आते हैं, पर मम्मी ने जो उनके लिए चाय नाश्ता बना के रखा था वो उन्होंने खाने से मना कर दिया और मेरे पापा को बोला कि घर पे चिकन बना ले। अब ये सब के बाद सारी तैयारी मम्मा को करनी पड़ी। थाल भर के प्याज काटा, अदरक लहसुन छीला और पापा अपने दोस्त को किचन में ले जाके चिकन बनाने लग गए। अभी सबके बाद सारी रसोई इधर से उधर हो गई। उन्होंने तो आराम से अपने मजे ले लिए, पर बेचारी मम्मी 3 घंटे से सफाई कर रही थी। मैंने बोला कि मम्मी आपको पता ही है कि मैं चिकन नहीं खाता, इसीलिए कोने में बैठ जाता हूँ। अब मम्मा कल की थकी हुई थी तो घर पे ओरियो के बिस्कुट पड़े थे, मैंने उसके साथ ओरियो की ये लॉलीपॉप